हेलो गाइस। तो देखो हमारे गांव में कितनी तेज बारिश आई थी आज की तारीख में। क्यों जीते? खतरनाक बारिश थी भाइयों। और ये देखो हमारा मौसम और हमारा मकान है, ये आपको दिखाते हैं, रुकिए। देखो ये हमारा मकान और देखो बहुत तेज बारिश है। ये देखो कितना मौसम हो रहा है शानदार। और हमारा जो भी है ये देखो बारिश, खेतों में पानी पानी हो गया भाइयों। और बिल्कुल खतरनाक तेज बारिश आई थी। देखो ये हमारे पौधों में पानी पानी हो गया। तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना भाइयों। देखो कितनी खतरनाक बारिश आई है, अभी हमारी छत के ऊपर पानी पानी हो गया। और देखो ये मतलब इतना कीचड़ हो गया। तो ये हमारे घर के सामने ये कीचड़ हो रहा है, कुछ रोड का काम चल रहा था। तो देखो ये सभी बाइक जा रही है, तो थोड़ा कोई गिर रहा है, कोई उठ रहा है, ये काम चल रहा है यहाँ। ओके देखो गाइस, इसमें देखो अब इतना पानी हो गया। देखो ये हमने ये लेटरिन बाथरूम सुना रहे, काम चल रहा है हमारा मकान का। ये देखो ये मेरी बाइक। और देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है, ये समझो बारिश आने के बाद में। देखो किसान आदमियों का ओले बरसे थे, बहुत ज्यादा वो मुसीबत आई थी। देखो हमारा जो भी ये चारा रहता है भैंसों के लिए, ये भी पूरा बीत चुका है। और ये अंकित देखो, ये आपने भी चलाया होगा जब छोटे थे आप। ये अंकित है, देखो ये ट्रैक्टर ट्रॉली चला रहा है। और देखो ये सब काम रोक दिया गया, बारिश ही बहुत तेज थी। देखो ये पानी पानी हो गया। और हमने देखो ये बाउंड्री भी बिगड़ चुकी है। ये हमारा शेरू देखो ये बारिश। और ये देखो अंकित चला रहा है तो जा रहा है। और बहुत तेज बारिश है जीतू। देखो अब भी और अभी आ सकती है क्या बारिश? आ सकती है ना अभी भाई। देखो कोई भरोसा नहीं है बारिश का। आपको भी पता है कि बारिश आए या नहीं आए, वो अपन को पता नहीं है। हम ये समझो कि थोड़ा और मौसम बिगड़ रहा है। देखो हमारे जो भी हमारे डूंगर रहते हैं, और बारिश का मौसम बहुत तेजी से बिगड़ रहा है। ये देखो कीचड़ हो रहा है, वहाँ देखो गिरने का काम हो रहा है भाई। तो आप सोच रहे हो कि वो लोग में पहली बार दिख रहा है। तो ये मतलब हमारे परिवार में ये जो भी ये मकान दिख रहा होगा आपको, ये मकान दिख रहा होगा वो वाला, तो ये मकान उन्हीं का है। तो जीतू बोलो कि भाई एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। बोल जीतू। एक लाइक और एक सब्सक्राइब। मतलब इसको शर्म आती है भाई, ये शर्म आती है। ऐसे तो मेरे को भी आती है कुछ, पर देखो मेहनत करते हैं। कोई और बंदा भी व्लॉग बनाता है तो हम भी बना ले, क्योंकि घर पर बैठे क्या करें। और मतलब अच्छा मौसम हो रहा है, पर ये समझो कि थोड़ा ये जो भी बाउंड्री का काम चल रहा था, थोड़ा परेशानी आ गई इसमें, और कुछ नहीं भाइयों। तो सभी गाइस एक बार लाइक कर देना, चैनल को करना सब्सक्राइब। तो वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना जरूर भाइयों। और ये जीतू देखो, जीतू बोल। कैमरा तो अच्छा आ रहा होगा भाई, वीवो के मोबाइल से बना रहा हूँ मैं। मतलब ये वीवो V25 से है, तो इससे अच्छा क्वालिटी आ रही है। कोई फिल्टर नहीं लगा रखा, तब भी अच्छा क्वालिटी आ रही है भाई। तो सीन देखिए। और ये कुछ हमारी तरफ से ये देखो रोड है, मतलब ये गांव की तरफ से निकल रहा है। तो ये अभी इसका काम स्टार्ट होने वाला है भाइयों। तो वीडियो को लाइक